सो फैमिली, जैसे कि आप लोग को पता ही है कि हम लोग गए थे नेचर पार्क, तो वहाँ आज भी खूब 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 सारा एंजॉय किया। हम लोग का जाने का मकसद ही यही था कि अपने बच्चों को कुछ बाहर का दिखाएं, कुछ नेचर का के बारे में पता चले। तो आश्विक को ज़्यादातर हम लोग यही सब चीज़ दिखाते हैं, और कुछ हिस्ट्री से जुड़ी भी, जैसे कि हम लोग पिछले बार राजगीर गए थे, तो ये सभी हम लोग करते हैं। और अभी भी कुछ, हाँ, अच्छा ही होगा। तो आप लोग वीडियो के एंड तक देखते रहना। हाँ, हम लोग भी खूब सारा एंजॉय किए, बहुत अच्छा लगा। तो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।